हेलो माय ब्यूटीफुल पीपल, अभी मैं हूँ मेरे विलेज के सामने एक छोटा सा पहाड़ है उसके ऊपर। एंड यहाँ का नेचर बहुत ही खूबसूरत है। एंड आप लोग को मैं यहाँ का कुछ नज़ारे आप लोग को दिखाना चाहूँगा। नीचे देखने से ये पहाड़ बहुत छोटा लगता है, पर मुझसे एंड चढ़ने वाले से पूछो कि एक एक कदम कितना भारी पड़ता है। एंड रियलिटी ये है कि लोग सिर्फ काफी कामयाबी देखते हैं, उसके पीछे तूफान और धूप किसी को नजर नहीं आते। एंड निखरना है तो सूरज की तरह जलना ही पड़ेगा।